हेलो किड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम। ईगल, ई ए जी एल ई। ईगल मीन्स चील। hen, h e n। hen means मुर्गी। bat, b a t। bat means चमगादड़। swan, s w a n। swan means हंस। sparrow, s p a r o w। sparrow means गौरैया। ईगल मीन्स चील। hen मीन्स मुर्गी। बैट मीन्स चमगादड़। स्वान मीन्स हंस। स्पैरो मीन्स गौरैया। यह बर्ड्स नेम। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।